दोस्तों, जब एक फाइटर जेट उड़ता है तो उसके पीछे सफेद रंग की धुएं की एक लाइन बन जाती है। लेकिन जब यही फाइटर जेट 26 जनवरी या 15 अगस्त को एयर शो में उड़ते हैं तो ये अपने धुएं से तिरंगा बना देते हैं। तो क्या आप ये जानते हैं कि एयर शो के समय फाइटर जेट से कलर्ड स्मोक कैसे निकलता है? दरअसल फाइटर जेट्स को उड़ने के लिए उनमें जेट इंजन लगे होते हैं और जब ये जेट इंजन चलते हैं तो इनके पीछे से बहुत गर्म एग्जॉस्ट गैसेस बाहर आती है और इन एग्जॉस्ट गैसेस के पास नोजल लगे होते हैं जिनसे पैराफिन ऑयल और कलरफुल डाई का मिक्सचर इन एग्जॉस्ट गैस पे स्प्रे किया जाता है और जैसे ये मिक्सचर एग्जॉस्ट गैसेस के साथ मिलता है तो फाइटर जेट के पीछे से निकलने वाले धुएं का कलर चेंज हो जाता है।